हेलो दोस्तों, स्वागत है जेडी पदरातू ब्लॉग्स में। आज देखिए मुनिया को तबीयत खराब हो गया है। मुनिया का माथा दर्द दे रहा है और यहाँ से नाक से सितर निकल रहा है। देखिए सितर निकल भी रहा है और इधर देखिए पानी आ रहा है। उधर देखिए पानी आ रहा है और देखिए बिस्कुट खा के बैठा है मुनिया पूरा, देख सकते हैं। और नहाएगा पानी में, बोलते नहीं जाओ रे नहीं जाओ, ये डालने लगता है पक्का। बोलो नहीं नहाएंगे, बोलो बोलो। पानी आ रहा है, पानी आ रहा है बेटा। अभी तक ये घूमने कहाँ जी को देख रहे हैं काले देखो खाइए। इधर देखिए हिंदी पैसा साट रहा है। कौन सी के साट रहा है रे? कौन से तुमको देखिए देखते साटे का गाने साट साट देखा नहीं आ रहा? देखो भी दबा नहीं आ रहा, देखो देखिए पूरा साफ रहा है हिंदी। पानी परिवा पूरा आ रहा है, देख सकते हैं पानी आ रहा है पूरा। और हम लोग यहाँ पे है बैठा। दिखाओ दिखाओ साट के, ये साट रहा है हिंदी। हाँ इसमें सोना है। देखिएगा आज पूरा पानी मार रहा है। देखिए पूरा मार रहा है पूरा पानी। देखिए आंटी के साथ पूरा पूरा पानी मार रहा है। इधर भी जोर से लगा दिया है। देखिए पूरा पानी पूरा मार रहा है। देखिए अरे देखिए हौदा लाइन भी कटा हुआ है, पानी भी नहीं है। और देखिए मकई हम लोग का नज़ारा देख सकते हैं। इधर कुंदरी है, इधर देखिए पूरा पानी आ रहा है, और पानी आ रहा है दोस्तों। तो चलते हैं घर जाते हैं दोस्तों। देख सकते हैं मकई इधर प्रकाश में, इधर देखिए। चलिए पानी आ रहा है।